अगर मैं आपसे कहूँ कि एक ऐसा भी जानवर है जो दारू पीकर पब्लिक में ड्रामा करता है तो क्या आप यकीन करोगे? भाई हम पागल थोड़ी है कि आप जो बोलोगे हम उस पर यकीन कर लेंगे। ऐसा बिल्कुल मत बोलना, क्योंकि ये आपको यकीन करना ही पड़ेगा। दरअसल अफ्रीका और कैरिबियन के कुछ हिस्सों में वर्वेट मंकीज रहते हैं और ये बंदर टूरिस्ट के छोड़े हुए कॉकटेल और बियर पी जाते हैं और फिर क्या एकदम इंसानों की तरह लड़खड़ाकर चलते हैं। मतलब कि एकदम इंसानों की तरह लड़खड़ाकर चलते हैं, जैसे कि एक शराबी चल रहा हो। कभी झगड़ा करते हैं तो कभी अचानक सो जाते हैं। रिसर्च कहती है कि इनमें से कुछ बंदर तो रेगुलर ड्रिंकर बन जाते हैं, मतलब कि अगर ड्रिंक ना मिले तो चिड़चिड़े हो जाते हैं। इसका मतलब सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि जानवर भी दारू पीकर पार्टी करना बखूबी जानते हैं, बस उन्हें थोड़ी सी मिल जाए।